नमस्कार, डिल्ड न्यूज़ में आपका स्वागत है। देश की सबसे बड़ी मुलाकात का इंतजार खत्म हुआ। जी हां, मोदी और ट्रंप के बीच 5 घंटे की शानदार मुलाकात हुई। दोनों ने जमकर अहम मुद्दों, आतंकवाद, विकास के बात की। आपको बता दें तो ट्रंप ने तो पहले ही मुलाकात से सलाउद्दीन को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करके भारत को बड़ा तोहफा तो पाकिस्तान को बड़ा झटका दे दिया था। उसके बाद दोनों मुलाकातें जब हुई तो दोनों ने एक दूसरे के बारे में जम के कसीदे पड़े। जहां आपको बता दें कि मोदी ने कहा कि ट्रंप ने अगर हमें सच्चा दोस्त कहा है तो हम हर समय उस भूमिका को बेहतर ढंग से निभाने की प्रयास करेंगे। तो वहीं ट्रंप भी मोदी के मुरीद हो गए और कहा कि मोदी जितना अच्छा बोलते हैं उतना ही अच्छा काम कर रहे हैं। ऐसे में दोनों देशों के बीच संबंध बहुत ही बेहतर होंगे। ऐसे में आने वाले समय में पाकिस्तान के लिए झटका और दोनों देशों के बीच बढ़ती ये दोस्ती कहीं ना कहीं भारत का ग्लोबल मार्केट और ग्लोबल स्तर पे दिखाता है कि वो देश अब कितना महत्वपूर्ण है, जिसको कभी तीसरी दुनिया का देश माना जाता था।